रात के 3 बजे एक आदमी अचानक नींद से उठ गया। उसने क्लेम किया कि उसे एक अजीब लो हमिंग साउंड सुनाई दे रही थी, एक ऐसी आवाज़ जो रुक ही नहीं रही थी। पहले उसने सोचा शायद कोई मशीन होगी, लेकिन जब वो बाहर निकला तो पूरी स्ट्रीट खामोश थी और सबसे अजीब बात, उस आवाज़ को कोई और सुन ही नहीं पा रहा था। धीरे धीरे दुनिया भर से हज़ारों लोग इसी मिस्टीरियस साउंड की रिपोर्ट्स देने लगे। किसी ने कहा ये अंडरग्राउंड मशीन्स हैं, किसी ने कहा ये सीक्रेट मिलिट्री एक्सपेरिमेंट्स हैं, और कुछ लोगों का मानना था कि ये आवाज़ समुंदर के नीचे से आ रही है। साइंटिस्ट ने इन्वेस्टिगेशन शुरू की, लेकिन उन्हें कोई क्लियर सोर्स नहीं मिला। कुछ रिसर्चर्स ने इसे साइकोलॉजिकल फिनोमेनन कहा, लेकिन प्रॉब्लम ये थी जो लोग ये हम सुनते थे उन्हें हेडेक्स, एंजाइटी और इंसोम्निया भी होने लगती थी। कई लोग तो डर के मारे अपने शहर ही छोड़ गए। आज भी द हम दुनिया की सबसे डिस्टर्बिंग अनएक्सप्लेन्ड मिस्ट्रीज में से एक मानी जाती है, और शायद आज रात जब सब कुछ खामोश हो, तुम भी वो आवाज़ सुनो।